नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube चैनल हेल्थी रियल वेल्थ है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे त्रिदोष जो कि वात, पित्त और कफ से हमारे शरीर में बनते हैं। देखिए, ये जो वीडियो है मैं इसको 3-4 पार्ट्स में बनाऊंगी। आज के पार्ट में हम सिर्फ ये चर्चा करेंगे कि त्रिदोष क्या होते हैं, उनके लक्षणों को कैसे पहचानें। आगे के पार्ट्स में जो हम वीडियो बनाएंगे उसमें जो अलग अलग इनके पार्ट होते हैं, अर्थात वात प्रधान, कफ प्रधान और पित्त प्रधान व्यक्तियों के क्या गुण होते हैं, उनको किस तरह का भोजन करना चाहिए, कौन कौन से रोग हो सकते हैं, क्या करें वो अपने आहार विहार में ताकि वो उस चीज़ से बचे, वो सब कुछ हम धीरे धीरे पार्ट टू पार्ट जानेंगे। लेकिन आयुर्वेद को समझने के लिए जो उसका बेसिक फॉर्मूला है, जो उसके फंडामेंटल्स हैं, वो यही 3 हैं कि देखिए, हमारा जो पूरा शरीर है ब्रह्मांड में 5 तत्वों से बना है और शरीर में 3 दोष होते हैं। एक का नाम होता है वात, दूसरे का नाम कफ और तीसरे का नाम पित्त। जब भी ये तीनों दोष सही अवस्था में नहीं रहते हैं तभी इन्हें दोष कहा जाता है। जब ये इम्बैलेंस्ड होते हैं तो ये दोष बन जाते हैं और बहुत सारी परेशानियां हमारे शरीर में ला देते हैं। देखिए, जब आप किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक के पास जाते हैं तो कहते हैं कि जी आपके शरीर में वात बढ़ गया या पित्त बढ़ गया या कफ बढ़ रहा है। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ये क्यों बढ़ रहा है, क्या होती है वात प्रकृति, क्या होता है वात, क्या होता है कफ, क्या होता है पित्त। ये सब चीज़ जब हम जानेंगे तो हम अपने शरीर में क्या परेशानी हो रही है उसको खुद ही बहुत अच्छे ढंग से समझ पाएंगे। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि हमारा ये जो शरीर है वो किस चीज़ों से मिलकर बना है। आप सबको पता है कि हमारा ये शरीर जो है वो पंचभूतों से अर्थात 5 तत्वों से मिलकर बना है। इन 5 तत्वों के अलावा हमारे शरीर में 3 दोष होते हैं। और देखिए, ये जो शरीर का जो दोष है, धातु और मल, इन तीनों चीज़ों से मिलके बना हुआ है और उसमें भी दोषों को सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण माना गया है, क्योंकि जब ये तीनों दोष संतुलित रहते हैं तो शरीर स्वस्थ रहता है और यदि एक भी असंतुलित हो जाए तो व्यक्ति किसी न किसी रोग का शिकार हो जाता है जो कि उस दोष से संबंधित होता है। तो देखिए, तीनों दोष खुद दूषित होकर धातु और मल को भी प्रभावित कर देते हैं और शरीर में रोग उत्पन्न कर देते हैं। इसलिए इन दोषों का संतुलित होना स्वस्थ होने के लिए सबसे पहले निशानी है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि वात दोष क्या होता है। देखिए, वात दोष वायु और आकाश इन 2 तत्वों से मिलकर बनता है। वात दोष को सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण माना गया है। इसके अनुसार जो तत्व शरीर में गति या उत्साह उत्पन्न करे वह वात या वायु कहलाता है। शरीर में होने वाली सभी प्रकार की गतियां इसी वात के कारण होती हैं। जैसे कि हमारे शरीर में जो रक्त संचार होता है वो भी वात के कारण है। वात की वजह से ही शरीर की सभी धातुएं अपना अपना काम करती हैं और शरीर के अंदर मौजूद जितने भी खाली स्थान है वहाँ यह वायु पाई जाती है। शरीर के किसी एक अंग का दूसरे अंग के साथ जो संपर्क होता है ना, वो भी वात के कारण ही संभव होता है। वात इतना प्रभावशाली है कि यह अन्य दोषों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचा देता है, जिसके कारण उस जगह पर पहले से ही कोई दोष मौजूद है तो वो और भी बढ़ जाता है। हमारे शरीर के अंदर होने वाली कोई भी गतिविधि जिसमें गतिशीलता या मूवमेंट है वो वात की वजह से होती है। जैसे कि शरीर से पसीना या मल मूत्र निकलने की प्रक्रिया भी वात के कारण ही होती है। तो देखिए, इस तरह से अगर हम देखते हैं तो आयुर्वेद के अनुसार में शरीर में सभी प्रकार के रोगों का मूल कारण वात ही है। जिस व्यक्ति के शरीर में वात दोष होता है वो वात प्रकृति वाला कहलाता है। अब बात करेंगे कि वात का शरीर में स्थान क्या होता है। देखिए, वात का शरीर में जो प्रमुख स्थान है वो कोलन अर्थात जो आपका पेट है वो माना जाता है। विशेष रूप से नाभि से नीचे का जो हिस्सा होता है, छोटी बड़ी आंतें, आपकी कमर, जांग, टांग, हड्डियां, ये जितना भी निचला हिस्सा होता है ना नाभि के नीचे का, ये सब वात के स्थान माने जाते हैं। अगर हम ज्योतिष से भी देखें तो ज्योतिष में शनिदेव को निचले हिस्से का कारक माना जाता है और वो वायु प्रधान ग्रह है और इसी वजह से हम कहते हैं कि जी शनि खराब हो रहा है और जिसकी वजह से ये बीमारियां हो रही हैं। वो सारी बीमारियां वात प्रधान लोगों को ही देखी जाती हैं। इसके अलावा वात रूखा होता है, शीतल होता है, लघु होता है, सूक्ष्म होता है और चिपचिपाहट से रहित होता है। इसमें आप देखेंगे एक रुक्षता होती है अर्थात सूखापन होता है, रूखापन होता है। ये वात का स्वाभाविक गुण है।
वात जब संतुलित होता है तो शरीर में रक्त का, मल और मूत्र का जो प्रवाह है वो ठीक से होता है। वात प्रवृत्ति वाले लोगों में निम्न लक्षण पाए जाते हैं, जैसे शरीर में रूखापन हो जाएगा, दुबलापन बहुत होगा, धीमी और भारी आवाज होगी, नींद की कमी होगी। इसके अलावा आंखों, भौं और ठोड़ी के नीचे होठों, जीभ, सिर, हाथ व टांगों में अस्थिरता भी पाई जाती है। वात के प्रमुख लक्षण हैं ये सारे। देखिए, लेकिन जरूरी नहीं कि हर व्यक्ति में सारे ही लक्षण हो। इसमें से 2 या 3 लक्षण यदि आपके हैं तो इस तरह की प्रकृति आपकी बनती है। इसके अलावा वात प्रकृति वाले लोगों में निर्णय लेने में जल्दबाजी होती है, बहुत जल्दी क्रोधित हो जाते हैं, चिढ़ जाते हैं, जल्दी डर जाते हैं, बातों को जल्दी समझकर फिर भूलने जैसी आदत पाई जाती है। तो इन चीज़ों के जो सिम्टम हैं इनमें भी 1 या 2 आते हैं। यदि ज़्यादा आप में हैं तो वात प्रकृति की ओर संकेत करती हैं। अब बात करेंगे पित्त दोष क्या होता है। देखिए, पित्त दोष अग्नि और जल इन 2 तत्वों से मिलकर बनता है। पित्त शब्द अंग्रेजी के माफ करिएगा, संस्कृत के तप शब्द से बना है, जिसका मतलब है कि शरीर में जो तत्व गर्मी उत्पन्न करे वही पित्त है, और ये शरीर में उत्पन्न होने वाले एंजाइम्स को और हार्मोन को नियंत्रित करता है। आम भाषा में अगर हम समझें तो हम जो कुछ भी खाते पीते हैं, सांस द्वारा जो हम हवा अंदर लेते हैं, उन्हें खून, हड्डी, मज्जा, मल मूत्र आदि में परिवर्तित करने का काम पित्त का होता है। इसके अलावा जो मानसिक कार्य जैसे कि बुद्धि, साहस, खुशी, इन सब का भी संचालन जो होता है वो पित्त के माध्यम से ही होता है। पित्त में कमी से मतलब है कि आपकी पाचक अग्नि में कमी आ जाएगी। अगर शरीर में पित्त दोष ठीक अवस्था में नहीं है तो इसका सीधा मतलब है कि आपके पाचन तंत्र में गड़बड़ी है। ऐसे लोगों को कब्ज से जुड़ी समस्याएं होती हैं। जिस व्यक्ति के शरीर में पित्त दोष ज़्यादा होता है वो पित्त प्रकृति वाला व्यक्ति कहलाता है। यदि बात की जाए कि पित्त का शरीर में स्थान कहाँ है, तो शरीर में पित्त का प्रमुख स्थान है पेट, छोटी आंत, इसके अलावा छाती, नाभि का मध्य भाग, पसीना, लिम्फ, खून, पाचन तंत्र व मूत्र संस्थान भी पित्त के निवास स्थान है। यदि बात की जाए कि आपके शरीर और स्वास्थ्य पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है, तो देखिए, वात की तरह ही पित्त दोष का भी शरीर के स्वास्थ्य और स्वभाव पे असर पड़ता है। पित्त का जो प्रमुख गुण है वो है अग्नि। पित्त के संतुलित होने से पेट और आंत से जुड़ी गतिविधियां ठीक तरह से रहती हैं। जिन लोगों को गर्मी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होती, शरीर कोमल और स्वच्छ होता है, या त्वचा पे भूरे धब्बे, बाल जल्दी सफ़ेद होने लगे, ये सब जो होते हैं वो पित्त के लक्षण होते हैं। इसका एक गुण होता है तरलता, जिसकी वजह से मांसपेशी और हड्डियों के जोड़ों में ढीलापन, पसीना, मल और मूत्र का अधिक मात्रा में बाहर निकलने जैसे वाले लक्षण भी आते हैं। और कभी कभी जब ये बहुत ज़्यादा बिगड़ जाता है किसी व्यक्ति के शरीर में, तो उसके शरीर के अंगों से तेज बदबू आती है, कभी कभी तो कच्चे मांस जैसी गंध आती है, खासकर पसीने से। तो ये जो समस्या होती है ये पित्त के बढ़ने की वजह से भी होती है। इसके अलावा कफ दोष। कफ दोष पृथ्वी और जल इन 2 तत्वों से मिलकर बना है। दोषों के महत्व और क्रम के अनुसार कफ तीसरे स्थान पे आता है। कफ दोष शरीर के सभी अंगों का पोषण करता है और बाकी दोनों दोष वात और पित्त को भी नियमित करते हैं। हमारे मानसिक और शारीरिक काम करने की क्षमता, रोग प्रतिरोधक क्षमता, काम शक्ति, धैर्य, क्षमा और ज्ञान, ये आदि कफ के गुण हैं। कफ में मौजूद तमोभाव ही नींद का प्रमुख कारण है। शरीर में अगर कफ की मात्रा में कमी आती है तो बाकी दोनों दोष अपने आप ही बढ़ने लगते हैं। कफ कैसा होता है? कफ भारी होता है, मुलायम होता है, मधुर, स्थिर और चिपचिपा होता है, और यही इसके स्वाभाविक गुण है। जिस व्यक्ति के शरीर में कफ दोष ज़्यादा होता है वो कफ प्रकृति वाले कहलाते हैं। यदि बात की जाए कि शरीर में इसका स्थान कहाँ होता है, तो हमारे शरीर में कफ का प्रमुख स्थान पेट और छाती होता है। इसके अलावा गले का जो ऊपरी भाग होता है, कंठ, सिर, गर्दन, हड्डियों के जोड़, पेट का ऊपरी हिस्सा, वसा भी कफ के निवास स्थान है। अगर बात की जाए कि कफ प्रधान व्यक्ति कैसे होते हैं, इनके क्या लक्षण होते हैं, तो देखिए, इनकी चाल स्थिर होती है, गंभीर होती है, भूख, प्यास और गर्मी कम लगती है, पसीना कम आता है, शरीर में वीर्य की अधिकता होती है, जोड़ों में मजबूती व स्थिरता होती है, शरीर में गठीलापन और शारीरिक अंगों में चिकनाहट इसके प्रमुख लक्षण हैं। इसके अलावा कफ प्रकृति वाले लोग सुंदर होते हैं, खुशमिजाज होते हैं, कोमल और गोरे रंग के होते हैं। मतलब ये एक जनरल लक्षण है, लेकिन देश काल परिस्थिति के अनुसार इसमें अंतर ज़रूर आता है। उसके बावजूद भी कुछ बातें और जाननी चाहिए कि सुबह के समय हमारा वात दोष प्रभावी हो जाता है, दोपहर के समय पित्त दोष बढ़ता है और शाम के समय कफ दोष बढ़ता है।
इन दोषों के बढ़ने का क्या प्रभाव होता है, कैसे इनको कम करें, और अलग अलग दोषों का क्या क्या उपचार है, क्या क्या हम कर सकते हैं, वो हम अगले जिसके पार्ट्स आएंगे उसमें जानेंगे। तो आशा करती हूँ आपको हमारी ये आज की जानकारी पसंद आई होगी। आपको कफ, पित्त और वात के बारे में ये जो जानकारी है अच्छी लगी तो आप अपने इष्ट मित्रों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं, तब तक